छींक आने के वक़्त की दुआ। जिसको छींक आए वो यूं कहे अल्हम्दुलिल्लाह। तर्जमा, अल्लाह की हम्द और इसका शुक्र। और सुनने वाला ये कहे यरहमुकल्लाह, तुम पर अल्लाह की रहमत हो। फिर जिसने पहले छींका है वो दोबारा जवाब में ये कहे यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। तर्जमा, अल्लाह तुमको सही राह पर चलाए और तुम्हारा हाल दुरुस्त फरमाए।